हेलो गाइस, जय श्री खाटू श्याम। आज मैं कोटी कनाल आया हूँ और यहाँ बहुत ज़्यादा फॉग है, देख सकते हैं गाइस। है ना गाइस, बहुत ज़्यादा फॉग। हेलो गाइस, जय श्री खाटू श्याम। आज मैं कोटी कनाल आया हूँ और ये देखिए गाइस, यहाँ कितना सारा फॉग है। और देखो गाइस, वहाँ पेड़ पौधे हैं। तो और यहाँ एक झरने का आवाज़ आ रहा है। क्या आपको झरने का आवाज़ आ रहा है? देखिए गाइस, यहाँ एक झरना है। देखिए गाइस, अभी मैं वो झरना है उसके नीचे जाऊंगा। मैं उस झरने के गाइस आज मैं नीचे जा रहा हूँ। चलो गाइस। हाय गाइस, अभी मैं नीचे आ चुका हूँ। ये देखिए गाइस, अभी मैं इसके अंदर जा रहा हूँ। ये देखिए गाइस, मैंने पानी में कदम रख दिया है। आगे में जाओ, स्लिप कर जाओगे। ये देखिए, मैं पानी के अंदर आया हूँ गाइस। मैं पानी के अंदर आके, यहाँ पानी बहुत ठंडा है गाइस। यहाँ बहुत ज़्यादा ठंडा पानी है। थैंक यू गाइस। जय श्री खाटू श्याम। नेक्स्ट व्लॉग के लिए कमेंट्स करो।